Hi friends, I'm Anand Panjwai at Engineers Classes, and today we're going to start with the first chapter of Standard 12th Physics, Electric Charge and Electric Field. Guys, when we talk about charges, charges are of two types. We have studied it yesterday. Charges are of two types. One is positive charge, one is negative charge. Positive charge is called as proton, negative charge is called as electron. Find positive charge or negative charge, proton or electron, whatever the magnitude of charge is, it is 1.6 into 10 power minus 19 coulomb. Find, okay, positive pe wo positive hota hai, negative electron pe wo negative hota hai. Clear? Find mass of proton, I forgot, 1.67 into 10 power minus 27 kg. Mass of electron, I forgot, 9.1 into 10 power minus 31 kg. Fine? Okay. After this, we have, yesterday I have asked you one nice question that we have a metallic conductor. We have a metallic conductor. Protons are kept on their lattice structure. Fine? Okay. Proton hildul nahi kar sakta. Wo mast bandha hua hota hai. But in conductor, what happens? They are having free electrons, we say that. Fine. Free electrons, the electrons which can move. Electrons which can move. Baga sakha ki jo electron gol-gol ghoom sakta hai, bahar ja sakta hai, kahin pe bhi ja sakta hai. So, my question is, wo electron kabhi bhi, kahin pe bhi jate jate, ye pura, is pura material ko chhod ke bahar ja sakta hai? Yesterday we were discussing this. So, my answer was no. And then I asked you, why so? Fine. And no one was able to justify that thing. Fine. No one was able to justify that thing. Kyun aisa hota hai? The moment it will leave, fine. Abhi yahan pe free electrons hai, andar kahin pe bhi ghoom raha hai. Par jitne bhi nucleus mein proton hai, utne hi electrons hai outer orbits mein. Fine. So pura material kaisa hai? Neutral. Pura material kaisa hai? Neutral. Fine. The moment this electron will go away, what will happen? This entire material will become positively charged. Fine. So, abhi kya ho gaya? Jaise hi electron yahan pe bahar nikal gaya, ye pura kaisa ho gaya? Positively charged. Ye akela kaisa ho gaya? Negatively charged. Turant it will apply that force of attraction, usko bula lega. Clear hua? So, that's why electron can never leave. Pata chal raha hai ki nahi pata chal raha hai? Pura material kaisa ho gaya? Positively charged ho gaya. Done. Fine. So due to that, we know that like charges will repel, but unlike charges will attract. So that's why this positive charge is going to attract this electron, and that's why that electron can never leave. Pata chala ke nahi pata chala? Koi doubt yahan tak? Koi doubt yahan tak? Great. So we understood it is just not possible ki electron apne parent material ko chhod ke kahin pe bhi chala jaye. Done. Fine. Yahan tak koi bhi doubt? Great. Now let's say ek koi bhi cheez charged hai ke nahi hai, wo kis equipment se pata chalta hai? Electroscope. Kaisa hota hai electroscope? Dikhne mein bahut acha hota hai electroscope. Fine. Aisa kuch to hota hai electroscope. Fine. Usme yahan pe we are having some insulated material. Fine. Okay. Aur iske upar se, this is a metallic conductor we have. This is a metallic conductor. Andar jaake, what we do, yahan pe hum ek golden leaf rakhte hai, piece of paper rakhte hai, kuch bhi rakhte hai. To let us say we are having some golden leaf over here. Fine. Golden leaf over here. Aise kuch to rakha hua hai. Fine. Abhi kya hua? Yesterday we have learnt that whenever a glass rod is rubbed with silk, barabar, silk material, glass rod will attain positive charge. Pata chala ki nahi pata chala? Glass rod will attain positive charge. And when we say that positively charged glass rod, if I'll take over nearby, chalo, pehle maine rub nahi kiya hai, main aise hi yahan pe leke gaya. It will show nothing. If I have rubbed it, is pe positive charge aa gaya, jaise hi aisa hoga na, main jaunga na, iske nazdik jaunga na, what will happen, pata hai? Ye aisa ho jayega. Pata chala, uske beech mein distance badh jayega. So, I'll see this and I'll come to know this particular body is charged. Clear hua ke nahi hua? So, this thing, this equipment tells us this way ke bhai, agar koi charged body iske nazdik leke aaye, to is tarah se iska separation badh jayega. Done? That is how it works. Isko dur le jaye, wapis apni position pe aa jayega. Clear hua? Fine. Acha, abhi ye glass rod tha. Abhi main iske jagah wo
प्लास्टिक रॉड ले लेता हूँ, उसको वुलन मटेरियल के साथ रब करता हूँ, इट इज नेगेटिवली चार्ज, उसको भी इसके नजदीक लेके आया, पहले ऐसा था, जैसे नजदीक लेके आया ऐसा हो गया, फाइन. सो दिस थिंग आशु, दिस थिंग विल जस्ट टेल मी वन इंफॉर्मेशन विल बी गिवन बाई इट, वेदर द बॉडी इज चार्ज्ड और नॉट. फाइन. नाउ द क्वेश्चन कम्स, ऐसा होता कैसे है? क्वेश्चन कम्स, ऐसा होता कैसे है? फाइन, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? क्वेश्चन क्लियर हुआ, ये कैसे होता है? लेट इज अंडरस्टैंड. फॉर दैट वी विल बी अंडरस्टैंडिंग द कंसेप्ट ऑफ इंडक्शन. विल बी लर्निंग द कंसेप्ट ऑफ इंडक्शन. इंडक्शन के बेसिस पे ये चीज होती है. इंडक्शन पे जाने से पहले वी हैव टू अंडरस्टैंड चार्ज जो होता है, कैसे हम बोल सकते हैं, 2 कूलम चार्ज, -3 कूलम चार्ज, 5 कूलम चार्ज. सो चार्ज इज हैविंग अ प्रॉपर्टी. सपोज किसी एक चीज पे ये भी चार्ज है, ये भी चार्ज है, ये भी चार्ज है, तो वी कैन से दैट द टोटल चार्ज ऑन दैट इज 2 + -3 + 5. पता चला कि नहीं पता चला? क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? यानी 4 कूलम का चार्ज हो गया, 4 कूलम का चार्ज हो गया. क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? फाइन. मतलब चार्ज को हम लोग ऐड कर सकते हैं, तो एडिटिव प्रॉपर्टी इज हैविंग, चार्ज इज हैविंग एडिटिव प्रॉपर्टी. सेकेंडली, चार्ज इज क्वांटाइज्ड. सही लिखा है? सही लिखा है. फाइन. चार्ज इज क्वांटाइज्ड, मतलब नो, व्हाट इज क्वांटाइज्ड? आई मीन आई डोंट नो द वर्ड. Anybody? Quantization. Anyone? छोटा, छोटा, छोटा. One quantum. मतलब छोटे से छोटा, छोटे से छोटा, उससे छोटा possible नहीं है. पता चला? Fine. अच्छा. What is the exact meaning of quantization? तो quantization का meaning ऐसा होता है कि कोई भी चीज बढ़ेगी ना, so it can increase continuously. सर पता नहीं चला. इसको बोलते हैं increasing continuously. इसको क्या बोलते हैं? increasing continuously. इसको क्या बोलते हैं? increasing continuously. इसको क्या बोलते हैं? increasing continuously. चार्ज ऐसे इंक्रीज नहीं हो सकता. क्या बात कर रहे हो सर, सच्ची बात है. देख, काय को ऐसा होता है, सपोज दिस इज 0, दिस इज 1, फाइन, ओके. तो इसके बीच में कितने वैल्यूज है? इन्फिनिटी वैल्यूज आर देयर. तो कुछ भी पकड़, यहां पे कुछ ना कुछ तो वैल्यू आएगा, 0.86, 0.896, 0.998, समथिंग, कुछ भी वैल्यू आ सकता है कि नहीं आ सकता है? फाइन. ऐसा भी वैल्यू आ सकता है 0.76951926678, ऐसा भी वैल्यू आ सकता है कि नहीं आ सकता है? फाइन. फाइन, मतलब इट इज, दिस इज व्हाट वी से दैट इट इज कंटिन्यूअसली इंक्रीजिंग. It is called as continuously increasing. पता चला कि नहीं पता चला? But when I talk about charge, charge cannot continuously increase. मतलब उसका continuously increase मतलब क्या? 0 से 1 के बीच में it can attain any value. Yes or no? 0 से 1 के बीच में it can attain any value. It is just not possible in the case of charge. Clear हुआ? Minimum charge का magnitude कितना? 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. यानी मिनिमम अगर मेरे पास कुछ है तो एकदम मिनिमम 0. फाइन. 0 के बाद जो भी आएगा वो कितना होगा? 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. सो आई विल बी हैविंग 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. बराबर. फाइन. सपोज दिस इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. तो अभी इसके बाद 1 इलेक्ट्रॉन विच इज 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम. तो ऐसा कोई चार्ज हो सकता है विच इज लाइक 1.7 × 10⁻¹⁹ कूलम? दो पांच चार्ज मिला के इतना चार्ज बन सकता है? दो चार्ज मिला के कितने चार्ज बन सकते हैं? 3.2 × 10⁻¹⁹ कूलम. तीन चार्ज मिला के कितना चार्ज बन सकता है? कितना? 4.8 × 10⁻¹⁹ कूलम. पता चला कि नहीं पता चला? सो इज देयर एनी पॉसिबिलिटी कि इन दोनों के बीच में कोई भी वैल्यू अटेन करेगा? नहीं. इन दोनों के बीच कोई भी वैल्यू अटेन करेगा? नहीं. मतलब इट डज नॉट वेरी लाइक दिस, इट डज नॉट वेरी कंटिन्यूसली, इट वेरीज डिस्क्रीटली. कैसे वेरी करता है वो? डिस्क्रीटली. डिस्क्रीटली मतलब एक छोटी सी क्वांटिटी में वेरी करता है. हर एक बार वो 1.6 जितना वेरी होगा, 1.6 जितना वेरी होगा, 1.6 जितना वेरी होगा. पता चला कि नहीं पता चला? फाइन. सो दिस इज व्हाट वी कॉल एज क्वांटाइजेशन. सो वी कैन से दैट दिस इज हाउ चार्ज इज
क्वांटाइज्ड, पता चला इट के नॉट वेरी कंटिन्यूसली. व्हेन यू से दैट कंटिन्यूसली वेरिंग, कोई भी वैल्यू अटेन कर सकता है, पर अपना चार्ज कभी भी कोई भी वैल्यू अटेन कर सकता है? नहीं कर सकता. मींस व्हाट? चार्ज इज क्वांटाइज्ड, चार्ज इज क्वांटाइज्ड, पता चला. फाइन, उसमें इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट किससे हो सकता है? 1.6 × 10⁻¹⁹ कूलम के स्टेप से ही हो सकता है. बगासा खा के. क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? फाइन, सो दिस इज व्हाट वी कॉल एज क्वांटाइजेशन ऑफ द चार्ज. पता चला कि नहीं पता चला? कोई डाउट इसके अंदर? कोई भी डाउट इसके अंदर? ओके, सो नाउ वी हैव अंडरस्टूड व्हाट इज क्वांटाइजेशन, वी हैव अंडरस्टूड व्हाट इज द एडिशन ऑफ इट. फाइन, थर्ड थिंग इज कंजर्वेशन. कंजर्वेशन करने से पहले वी आर गोइंग टू डील विथ इंडक्शन. सो नाउ when we talk about induction, induction of charge, kaise induce hota hai charge? It's very simple thing, very simple phenomenon. Mujhe bhi aata hai, aapko bhi aa jayega. Fine, chalo. So, suppose I have two metallic spheres, dono touching. Clear? Fine, dono touching. They are kept on insulated stand. वो एक insulated stand पे रखे हुए हैं. Fine, okay, stand दोनों गड़बड़ है पर है. हो गया. So they are kept on insulated stand. अभी क्या हुआ? मैंने glass rod को rub किया सिल्क मटेरियल के साथ. ग्लास रॉड कैसा हो गया? पॉजिटिवली चार्ज. उस ग्लास रॉड को मैं इसके नजदीक लेके गया. पता चला कि नहीं पता चला? पॉजिटिवली चार्ज है. क्लियर? फाइन, व्हाट हैपेंड? मेटल में क्या होता है? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. बगासा खा के क्या होता है उसमें? फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. बेटा पता चल रहा है कि नहीं चल रहा है? हाँ. फाइन, सो व्हाट आर वी डूइंग? वी आर बेटिंग इट. पॉजिटिव आया ऐसा बोल रहे अपने, बराबर. फाइन, तो इसके अंदर क्या होगा? जो भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना, दिल भी थिंकी वे पॉजिटिव आया. पता चला कि नहीं पता चला? सो ऑल दोज इलेक्ट्रॉन्स विल ट्राई टू कम नियर बाय ओवर हियर ऑन दिस सर्फेस. पता चला कि नहीं पता चला? फाइन, अभी क्या हुआ? यहाँ के सारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ गए, मतलब यहाँ पे ऑलमोस्ट पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ. तो इसके बाजू वाले सारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ जाएंगे, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ. तो यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ जाएंगे, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ. बाद में यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ जाएंगे, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ. बाद में यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ जाएंगे, आगे आएंगे, तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज जनरेट हुआ. तो जितने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे है, उतना पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे जनरेट हो जाएगा. समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा? हाउ एग्जैक्टली इट्स हैपनिंग? क्लियर, डन, ओके. तो मैंने यहां से इसको छूते हैं तो उसको बोलते हैं कंडक्शन. छुआ तो उसके बोलते हैं कंडक्शन, पर बिना छुए हुआ तो उसको बोलते हैं इंडक्शन. समझ पड़ा कि नहीं समझ पड़ा? क्लियर? फाइन, चूके जो चीज होती है बेटा उसको बोलते हैं कंडक्शन. चूके जो चीज होती है उसको क्या बोलते हैं? कंडक्शन. पर बिना छुए अगर वो चीज हो जाए उसको बोलते हैं इंडक्शन. पता चला कि नहीं पता चला? क्लियर, डन. इसमें कोई डाउट? सो दिस इज हाउ द चार्ज गॉट इंड्यूस्ड. अभी अपने क्या करेंगे पता है? फाइन, अभी किसी एक को मैंने ये पकड़ा के बिठाया है, कोई एक दूसरा बंदा यहां पे खड़ा है, उसने क्या किया? तुरंत इसको दूर कर लिया. बगा सका के उसने क्या किया? तुरंत इसको दूर कर लिया. अभी हुआ क्या? इसमें भी जो थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन्स थे वो सारे इसमें आ गए कि नहीं आ गए? जस्ट बिकॉज उसके पास यहाँ पे कुछ तो मोटिवेशन था. डन, ओके. तो यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स भी यहाँ पे आ गए. जैसे मैं उसको सेपरेट कर दूंगा, व्हाट विल हैपन? जैसे मैं उसको सेपरेट कर दूंगा तो दिस बॉडी विल बी नेगेटिवली चार्ज्ड एंड दिस बॉडी विल बी पॉजिटिवली चार्ज्ड. पता चला कि नहीं पता चला? क्लियर? फाइन, क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्योंकि उसके वैसे भी ज्यादातर इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चले गए ना. क्लियर हुआ? कोई डाउट इसके अंदर? यस. आखा जता रहे से नहीं, इलेक्ट्रॉन शिफ्ट था से એટલે શું થશે? એટલે પ્રોટોન તો બચારો એકલો થઈ ગયો ને ત્યાં. સમજો કે ના સમજો? ફાઇન, ઇલેક્ટ્રોન્સ પતા ચાલ રહા હે કે નહીં ચાલ રહા હે? ના બોલ, નહીં તો ના બોલ. એક મિનિટ, ક્યાં નહીં પતા ચલા બેટા? નહીં, નો, અભી અભી રાઈટ નાઉ ધીસ ઇઝ ડાયપોલ. ફાઇન, પર ડાયપોલ વી વિલ બી સ્ટડીંગ.
आगे जाके पढ़ेंगे, फाइन। पर अभी क्या हुआ, जैसे पहली बार बोलो, हाँ तो साची बात है ना, पर बेटा मोटिवेशन ना तू पहला। सी आई हैव गॉट अ क्वेश्चन के सर आपने अभी बोला था ना पेरेंट बॉडी को इलेक्ट्रॉन लीव नहीं करेगा। अरे बेटा पहले बार जो कंडक्टर यहाँ पे था वो कंडक्टर को कोई मोटिवेशन ही नहीं था, राइट? लड़की या लड़का भागते कब है, मोटिवेशन मिलता है तब, समझ पड़ा? यहाँ पे मोटिवेशन मिला, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बस अला क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है सबको, डन, फाइन। तो इस केस में तो मोटिवेशन ही नहीं था ना, कैसे जाएंगे जाके कहाँ जाएंगे, पता चला कि नहीं पता चला? क्लियर, एनालॉजी सेट हो गई कि नहीं हो गई? फाइन, एग्जाम्पल सिर्फ मजा करने के लिए नहीं, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड, मोटिवेशन होना चाहिए, मोटिव होना चाहिए कुछ करने का, क्लियर, फाइन। यहाँ पे उसको मोटिवेशन मिला, सो दैट्स व्हाई इट हैपेंड। कैसे हुआ, कैसे हुआ? अभी जैसे ही मोटिवेशन मिला व्हाट विल हैपन, पहले इसमें जो भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो सारे इस तरफ आएंगे कि नहीं आएंगे, मतलब ये पार्ट क्या होगा, ज्यादा पॉजिटिवली चार्ज होगा कि नहीं होगा? इसके इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ गए तो ये पार्ट ज्यादा पॉजिटिवली चार्ज हुआ, तो ये पार्ट पॉजिटिवली चार्ज होगा तो इसमें भी इलेक्ट्रॉन्स है तो वो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ जाएंगे, क्लियर? तो फिर ये बेचारा अकेला हो गया ना, राइट, ओके। और बाद में मैंने क्या किया, अगर यही सिस्टम है, इफ दिस इज द सेम सिस्टम, मैं इसको निकाल लेता हूँ, वापिस जैसा था वैसा हो जाएगा, पता चला कि नहीं पता चला? वापिस न्यूट्रल हो जाएगा। पर अभी मैंने क्या किया, इसको यहां पे रखा और बाद में दोनों को हटाया, तो उसको तो चांस ही नहीं मिला ना वापिस आने का, क्लियर। बाद में उसको और दुख होगा कि अरे रे रे रे, इससे अच्छा तो मैं उसके साथ था, ये तो सिर्फ मोटिवेशन था, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अला क्लियर हुआ, फाइन। ना घर का ना घाट का, ऐसा हो गया उसके साथ, अला क्लियर? पता चल रहा है कि नहीं पता चल रहा है गाइस? पक्का डन, पक्का डन, फाइन। तो दिस इज हाउ फ्रॉम अ न्यूट्रल मेटल और न्यूट्रल मेटेलिक स्फीयर यू कैन जनरेट बोथ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज साइमल्टेनियसली बाय यूजिंग इंडक्शन मेथड, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? फाइन, अभी ऐसा है कि मुझे सिर्फ पॉजिटिव चार्ज जनरेट कर रहा है, मुझे सिर्फ नेगेटिव चार्ज जनरेट करना है, तो कैसे करेंगे? जनरेट तो नहीं होगा, इंड्यूस होगा, पता चला कि नहीं पता चला? क्लियर हो रहा है, चलो तो अपने करते हैं। तो अभी क्या हुआ, अभी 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 मैंने, अच्छा एक स्टेटमेंट बोलना रह गया, मैंने जो झा को स्टेटमेंट बोला था लास्ट टाइम, धरती माता है ना, धरती माता इट इज इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, इट इज इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, मतलब तू उसमें से इलेक्ट्रॉन्स लेता जा, माता देते जाएंगे, तू लेता जा, माता देते जाएंगे, पता चला इट इज इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, बराबर धरती माता मदर अर्थ इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, मदर अर्थ इनफाइनाइट, बेटा मदर अर्थ इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? फाइन, एट द सेम टाइम इट इज इनफाइनाइट सिंक ऑल्सो ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, मतलब वो जितने जितने क्वांटिटी में इलेक्ट्रॉन्स को दे सकता है ना, वो इतनी ही क्वांटिटी में इलेक्ट्रॉन्स को वापस ले भी सकता है, क्लियर हुआ? इट इज इनफाइनाइट सोर्स एंड इनफाइनाइट सिंक ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, बगासा खा के, क्लियर हुआ? अरे आई अप्रिशिएट, थैंक यू सो मच। सो I have got this thing, मैं जब तुझे देखा ना नीचे तभी मुझे बोलना था, पर तू ऊपर आ गया था, ऐसा था, फाइन, और बाद में मैंने चालू कर दिया ये यार, whatever. So let's deal with this. अभी मेरे पास एक और I have a metallic sphere और मैंने यहाँ पे positively charge rod रखा, glass rod रखा, what will happen, electrons will come over here and positive charge will come over here, पता चला कि नहीं पता चला? फाइन, पता चल रहा है ये चीज। अभी मुझे इसको नेगेटिवली चार्ज स्फीयर बनाना है, तो मैं क्या करूंगा, ऐसे होने के बाद ऐसा रखूंगा, मोटिवेशन रखूंगा और बाद में सुमड़ी में इसको ग्राउंड कर दूंगा। ग्राउंड करेंगे तो ये पॉजिटिव है, इसमें इनफाइनाइट सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन भी है, इनफाइनाइट सिंक ऑफ इलेक्ट्रॉन भी है, मतलब क्या होगा, अगर यहाँ पे नेगेटिव होगा ना तो इलेक्ट्रॉन्स चले जाएंगे, और अगर यहाँ पे पॉजिटिव होगा ना तो इलेक्ट्रॉन्स आ जाएंगे, पता चला? जाएगा आएगा कौन, सिर्फ इलेक्ट्रॉन, फाइन, ओके, और वो भी किस पे डिपेंड करता है, यहाँ पे कौन है, पता चला कि यहाँ पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो आएंगे इलेक्ट्रॉन्स, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है तो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, पता चला कि नहीं पता चला? क्योंकि अगर यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है तो ग्राउंड तो कैसा, न्यूट्रल है ना, ग्राउंड न्यूट्रल है ना, फाइन, ग्राउंड कैसा है,
न्यूट्रल है तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स न्यूट्रल की तरफ चला जाएगा। सर ऐसे इलेक्ट्रॉन न्यूट्रल की तरफ क्यों जाता है? अरे इलेक्ट्रॉन की कंपैरिजन में तो वो पॉजिटिव हुआ ना, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, न्यूट्रल माइनस जीरो और बाद में होता है पॉजिटिव, बराबर। सो नेगेटिव और जीरो की कंपैरिजन में, जीरो नेगेटिव की कंपैरिजन में पॉजिटिव हुआ कि नहीं हुआ? फाइन। सो न्यूट्रल नीचे न्यूट्रल है तो क्या हो गए, सारे इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले गए। नीचे न्यूट्रल है मतलब जितने प्रोटॉन है उतने इलेक्ट्रॉन है, उसका मीनिंग ऐसा हुआ यहां पे पॉजिटिव आया तो उसमें से थोड़े बहुत इलेक्ट्रॉन्स वापस आ जाएंगे ऊपर। पता चला कि नहीं पता चला? तो अभी क्या होगा, जैसे ही मैंने उसको ग्राउंड किया, जैसे मैंने उसको ग्राउंड किया या तो अर्थ किया, फाइन, अर्थ किया या तो ग्राउंड किया, व्हाट विल हैपन, इलेक्ट्रॉन्स विल कम, ऊपर आएंगे और इसके साथ जुड़ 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 के व्हाट विल हैपन, दे विल नलीफाई इट, दे विल नलीफाई इट, बराबर। यानी ये पॉजिटिव क्या हो गया, नलीफाई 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 हो गया कि नहीं हो गया, पॉजिटिव। जैसे नलीफाई हो गया मैं इसको दूर लेके जाऊंगा तो क्या हो गया, मेरा स्फीयर नेगेटिवली चार्ज्ड, बाद में वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? डन, फाइन। अगर इसी चीज को मुझे पॉजिटिवली चार्ज करना है, सो व्हाट विल आई डू, आई विल टेक अ प्लास्टिक रॉड, फाइन, ठीक है, प्लास्टिक रॉड ले लूंगा, ये पूरा स्फीयर ही साइड में रख दूंगा तो भी चलेगा। अभी यहां पे मैं दूसरा एक स्फीयर ले लेता हूं, आई विल टेक अनदर, ये नेगेटिवली चार्ज स्फीयर आई ऑलरेडी हैव गॉट, फाइन। प्लास्टिक रॉड भी ले सकते हैं, इट इज ऑल्सो गोइंग टू डू द सेम थिंग। व्हाट विल हैपन, ये अगर मैंने न्यूट्रल स्फीयर रखा तो यहां पे सब कौन आ जाएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव आ गया, फाइन, तो यहां पे इलेक्ट्रॉन्स आ गए, बाद में इसको ग्राउंड करूंगा तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स विल गो डाउन। पता चल रहा है कि नहीं पता चल रहा है? इलेक्ट्रॉन्स नीचे चले गए तो ये अभी स्फीयर कैसे हो गया, पॉजिटिवली चार्ज, पॉजिटिवली चार्ज। पता चला कि नहीं पता चला? तो चार्ज इंड्यूस हो गया कि नहीं हो गया, कोई डाउट इसके अंदर? सिमिलरली इलेक्ट्रोस्कोप भी वैसे ही काम करता है कि इलेक्ट्रोस्कोप, यहाँ पे नेगेटिवली चार्ज गया, ये मेटल है तो इसमें सारा पॉजिटिव यहाँ पे आ जाएगा, बराबर, सारा पॉजिटिव ऊपर आ जाएगा, सारा पॉजिटिव नीचे से ऊपर आ गया तो नीचे कौन हो गया, इलेक्ट्रॉन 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 इलेक्ट्रॉन, अगर लाइक चार्जेस विल रिपेल तो बड़ा हो गया, डिस्टेंस बढ़ गया। अभी पता चला इलेक्ट्रोस्कोप कैसे काम करता है, फाइन, कोई डाउट इसके अंदर, कोई डाउट इसके अंदर, फाइन। तो अभी आपको क्वेश्चन में ऐसा लिखना है, हाउ कैन यू जनरेट पॉजिटिव एंड नेगेटिव, हाउ कैन यू इंड्यूस पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज इन न्यूट्रल और इन मेटेलिक स्फीयर, फाइन। हाँ गाइज, दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा इसने मुझे। क्वेश्चन इज लाइक दिस, सर प्रोटॉन तो मूव नहीं करेंगे ना, प्रोटॉन ऊपर कैसे आए? बेटा जब ये नेगेटिव लेके जाऊंगा ना तो इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो नीचे आ जाएंगे, तो वहां पे ऊपर कौन बन गया, प्रोटॉन्स बन गए। पता चला कि नहीं पता चला? मूव तो सिर्फ इलेक्ट्रॉन होता है, इज वेरी राइट, मूव कौन होता है, इलेक्ट्रॉन होता है। क्लियर हुआ? फाइन, ओके, डन। अच्छा तो यहां पर आपको पता चला कैसे इंडक्शन होता है, डन। लिखो बेटा,